मध्य प्रदेश में भीषण बारिश का कहर जारी है। प्रदेश के कई हिस्सों में भारी बारिश का असर देखा जा सकता है। बारिश के कारण प्रदेश के कई जिलों के लोगों को मुसीबत का सामना करना पड़ रहा है। हम बात कर रहे हैं राजधानी भोपाल की। लगातार हो रही बारिश के चलते गांव में पानी घुस गया, जिसके चलते किसानों की फसल भी बर्बाद हो गई है। वहीं पार्वती नदी के पुल से पानी एकदम छू कर निकल रहा है। आपको बता दें कि ये पुल भोपाल के राजगढ़ को जोड़ता है। लंबी बारिश के बाद जहां किसानों को कुछ राहत मिली, वहीं कई क्षेत्रों में बाढ़ जैसे हालात हो गए हैं। भारी बारिश से भोपाल ही नहीं बल्कि राजगढ़ में भी हालात सामान्य नहीं है। वहां भी बारिश का पानी खेतों में घुसने के कारण फसलों को खासा नुकसान हुआ है। अगर हम बात करें आगर मालवा की, तो यहाँ पर भी भीषण बारिश का कहर देखा जा रहा है। लगातार हो रही बारिश के कारण यहाँ पर तनोड़िया बस स्टैंड के पास सड़कों में गड्ढे हो गए, जिनमें पानी भर जाने के कारण वाहन भी फंस रहे हैं, जिसे लेकर बड़े वाहन ही नहीं बल्कि छोटे वाहन चालकों को काफी मुसीबत का सामना करना पड़ रहा है। भारी बारिश के कारण सड़कों की ये हालत किसी भी दिन बड़े हादसे का कारण बन सकती है, लेकिन जिम्मेदारों को इस ओर ध्यान नहीं जाता। इसी रोड से आगर, सुसनेर, नलखेड़ा, सोयत सहित अन्य जगहों के लिए निकलना पड़ता है। 24 घंटे सड़क पर वाहनों का आवागमन बना रहता है, लेकिन बारिश के कारण सड़क की हुई दुर्गति से आने जाने वालों को खासी मुश्किलें झेलनी पड़ रही हैं। हल भी तो कुछ होना चाहिए। कठोर निर्णय लेना चाहिए, प्रशासन पर इस ओर ध्यान देना चाहिए। ये आगर उज्जैन हाईवे रोड है और जो यहाँ का नाला था यह पूर्ण रूप से जंजर हो चुका है। सिंगरौली में भी लगातार हो रही बारिश और फिर उसमें नाकाम प्रशासन का असर देखा जा रहा है। सिंगरौली कृषि उपज मंडी में स्ट्रक्चर तो खड़ा कर दिया गया, लेकिन तैयार स्ट्रक्चर पर सेट नहीं डाला गया, जिसका सीधा परिणाम बारिश में नजर आने लगा। जहां सैकड़ों बोरा अनाज बारिश की भेंट चढ़ चुका है। गरीबों का अनाज पानी में अधिकारियों की बदहाली से खराब हो रहा है। स्थितियों को देखकर विभाग की भी नींद जाग गई और उसने बचे हुए अनाज को सुरक्षित गोदाम में रखने का निर्णय लिया, जहां हजारों कुंटल अनाज विभिन्न गोदामों में रखवा दिया गया है, जिसमें अनाज सड़ने से जहां लाखों रुपए का नुकसान हुआ। वर्तमान में लगभग 3000 बोरी अनाज अभी भी खुले आसमान के नीचे पड़ा हुआ बताया जा रहा है। अगर अनाज को समय पर अन्य गोदामों में रखवाया गया होता तो बारिश से शासन को नुकसान नहीं झेलना पड़ता। तो आप जो बता रहे सामने जो कृषि उपज मंडी उसकी बात जी ओके अभी पता कर ले। एक्चुअली जनरली मैंने भंडारा एजेंसी या मार्कफेड यानी तो मतलब वेयरहाउसिंग कॉर्पोरेशन हो सकता है, या इवन कृषि उपज मंडी का भी मैंने हो सकता है। हम लोग तुरंत जानकारी लेते हैं किसकी लापरवाही से मैंने भीग गया है, उसको मतलब रिकवरी के लिए लिख लेंगे, मतलब उसमें चेक करके भी। भारी बारिश के चलते होशंगाबाद जिले के सीवनी मालवा और इटारसी शहर तरबतर हो गए हैं और शहर के अधिकांश क्षेत्र पानी में डूब गए हैं। सीवनी मालवा में लगातार हो रही बारिश से शहर में पानी भर गया और आसपास की छोटी नदी और नाले उफान पर हैं। इसके चलते सीवनी मालवा से लगे अधिकांश गांव का संपर्क शहर से टूट गया है। वहीं मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे होशंगाबाद जिले में भारी बारिश की चेतावनी भी दी है। ग्रामीण क्षेत्रों का संपर्क शहर से टूट गया है। वीडियो में आप देख सकते हैं कि पुल के ऊपर से बारिश का पानी बह रहा है, फिर भी लोग जोखिम उठाकर अपने वाहन द्वारा व पैदल पुल को पार कर रहे हैं। क्षेत्र में अनेकों स्थान की स्थिति यही बनी हुई है। ऐसा ही कुछ हाल इटारसी का भी है। इन दिनों तस्वीर आप साफ देख सकते हैं कि लगातार हो रही बारिश से होशंगाबाद क्षेत्र की स्थिति कितनी बिगड़ चुकी है, लेकिन अभी तक प्रशासन की कहीं भी सक्रिय भूमिका देखने को नहीं मिली। घर में पानी भरा रहा पूरा। अब बताओ हम कैसे बैठें, कैसे उठें? हमारे घर में मरीज भी है, बीमार इंसान है, उसको कहाँ बिठाएं, कहाँ लेटाएं, ये बताओ। तुम ही बताओ हम क्या करें। हर साल ऐसे ही होता है हमारे साथ। नगर पालिका वाले आए? नगर पालिका वाले कोई नहीं आते, न कभी देखते। कभी शिकायत करी आपने? कभी शिकायत तो खूब करते हैं, लेकिन सुनते नहीं है, करते नहीं है। कभी कोशिश नहीं करी। ना जब नाली है तो सिग भरी रखी है, वो नाली सिग भरी रखी, कभी सीपर नहीं आते वहाँ, कभी नाली नहीं निकालते, कचरा नहीं निकालते। जैसा कि अभी आपने देखा 2-3 दिन से लगातार होशंगाबाद जिले में बारिश हो रही है, तो आज हम लोग मैं और एसपी साहब यही भ्रमण करने के लिए आए थे। हम लोग जावा नदी और इटारसी उधर से सीवनी वाला मुझे पता चला था कि नदी में बाढ़ के कारण 5-6 परिवारों को प्रॉब्लम हुई है, तो हम परिवारों से भी मिले हैं, घरों को भी देखा है जो दी गई है और वो उनको शिफ्ट किया गया है 3-4 परिवारों को, उनसे भी मिले हैं। तो वो व्यवस्थाएँ देखने आए थे कि उनकी व्यवस्थाएँ ठीक हैं या नहीं, और ये भी एसेस करने के लिए आए थे कि सीवनी मालवा तहसील क्षेत्र में और किसी गाँव में इस तरह की स्थिति है, उसकी भी क्या तैयारियाँ हैं। तो SDM तहसीलदार और पुलिस प्रशासन को बोला गया है कि इस तरह से सावधान रहें, अगर कहीं ऐसी ज़रूरतें पड़ती हैं।
बता दें कि प्रदेश में लगातार हो रही बारिश के कारण कई जिलों में जहां जलस्तर में बढ़ोतरी हुई, तो कई ऐसे जिले भी हैं जहां के कई कॉलोनियों में और गांव में पानी घुस जाने के कारण लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। मध्य प्रदेश के लोगों को अभी भारी बारिश से राहत मिलती नहीं दिख रही, क्योंकि 20 जिलों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। पंजाब केसरी के लिए भोपाल से इजहार हसन खान, आगरा मालवा से फहीम कुरैशी, सिंगरौली से अनिल सिंह और होशंगाबाद से गजेंद्र राजपूत की रिपोर्ट।